السلام علیکم، کیسے جی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے؟ 22واں روزہ، اور اگر آپ کراچی میں ہیں تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا، اور جو کراچی سے باہر ہیں ان کو اندازہ نہیں ہوگا، کراچی میں اس وقت شدید گرمی ہو رہی ہے، اور میں نے شدید مطلب لٹرلی اس لگتا ہے کہ گرمی پڑ نہیں سکتی تھی، وہ بھی روزوں میں. آنیسٹلی آج پلان تھا کچھ اور، اور املی بنا رہتے ہیں ایگزیکٹلی پر پراؤنس، میں کہنے بہت آج ہمت نہیں ہے، نہیں بنائیں گے آج، اور آلموسٹ بالکل لاسٹ منٹ میں چینج کیا، اور آئی واز لائک کیوں نہ تربوز، اتنی اچھی نعمت ہے اور تربوز کا فائدہ اٹھایا جائے. تربوز آج کل لکیلی بڑے اچھے ملنے لگے، سیڈ لیس آ گئے، جس میں سیڈ بہت کم آ گیا، اور ایک بڑے سیڈ لے والے آتے ہیں، وہ خیر نظر نہیں آتے اب. ایون یہ جو کوئی درمیانی سیڈ نہ ہونے کے برابر سیڈس ہیں، بہت نہ ہونے کے برابر والی سیڈس ہیں، لیکن اٹس آلموسٹ سیڈ لیس ہی کہتے ہیں ان کو. اچھا تو آئی تھاٹ کہ کیوں نہ ان کو کچھ بنا کے یوز کریں، اور میں اپنے آپ کو یہاں لے آیا ہوں کہ میں دیکھ سکوں کہ میسیج ہوں تو میں میسیجز پڑھتا رہوں. کیوں نہیں آ پا رہا میں شیف سعادت. اچھا جی کل کی ریسیپی لگتا ہے لوگوں نے بڑی پسند کی، تھینک یو ویری مچ، اور ڈو لیٹ می نو کہ اگر آپ کچھ اور مزید دیکھنا چاہتے ہیں. چلو تھوڑا سوال کیوں نہیں آ رہے. اچھا آپ ہیلپ ہو گیا ہے. آئی لائک ٹو سی کہ اگر مجھے ایزی ہو جائے. اچھا اور افضل نظامی کی ریسیپی آ گئی ہے بائی دا وے. اوکے آئی ایم ہیئر. اچھا جی ہاں میرا اپنا لیپ ٹاپ آ گیا تھا. آمینہ رضا سلام علیکم. نلیم نیلم نیلم نگر بھاگ بھی جاتا ہے نرگس. آمینہ رضا نیلم اور سید مراج مراج گیا. آئی ٹرائی تربوز شربت وتھ یور ریسیپی بائی ایڈنگ گرین چلی واز امیزنگ. او تھینک یو. اچھا ہاں یار بتا دیکھ ہم نے بنایا تھا وتھ گرین چلی، وہ میں نے بھی بڑا مزہ آ رہا تھا. ابھی مہراج لکھ رہے ہیں کہ انہوں نے ٹرائی کیا تھا ان کو اچھا لگا. تھینک یو مہراج. اور واٹس از ریسیپی ٹو ڈے ڈاکٹر سگرا عباسی. ڈاکٹر ریسیپی آج کی بڑی آسان ہے، تربوز ہے، اس کے ساتھ ہم کچھ چار چیزیں بنائیں گے، اور ایک دو ریسیپی ایسی ہیں جو کہ آپ شاید آپ آتے بھی ہیں. بھائی یہ چیز ویریشن کی کتنی مزہ چیزیں بن سکتی ہیں. میرے پاس بہت بڑا وہ نہیں ہے جگ کا گلاس کا بڑا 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 پنچ بال. اگر پنچ بال ہے تو جو میں پہلی ڈرنک بنانے والا ہوں اس کو پنچ بال میں بنا سکتے ہیں، بہت اچھی بنے گی. اس میں آئس کیوب ڈال دیں، اور جو میں بنانے جا رہا ہوں چیزیں ڈال دیں. سب کچھ چیزیں میں تو بہت کم ڈال دوں، اس میں اپنی امیجنیشن یوز کرتے ہیں بہت کچھ ڈال سکتے ہیں. یہ دے دیں آئس بھی دے دیں، اپنی امیجنیشن یوز کرتے ہیں بہت کچھ ڈال سکتے ہیں. تو وہ ہم بنا لیں گے. یہاں بھی ہینڈ ٹیک سائز کا گلاس ہے. تو یہ ڈرنک اتفاق سے ہم نے بنایا تھا، لاسٹ منٹ کال تھی ریما، جو پھر میں ساری ریما آئی تھی ابھی میرے دوست ہیں ہمارے ساتھ عامر، اس نے کہا بہت سی بنا دیتا کیا بیکار ڈرنک ہے یار، کیا سر بنایا بہت اچھی ہوتی ہے، بہت اچھی تھی مطلب بنا لیتے ہیں بہت. تو وہ بنائی اور اس نے یہ کیا چیز اتنی مزہ ڈرنک ہے. تو بعض بار ایسی چیزیں نکل آتی ہیں جو آپ کو لگتا نہیں کتنی اچھی ہوں گی. اچھا جی اس کے لیے کام یہ کرنا ہے آپ نے. اچھا ایک تو عموماً لوگ میں نے دیکھا ہے کہ الٹا کاٹتے ہیں، اسی طریقہ ہی ہوتا ہے، یہاں سے کاٹنے سے بہتر ہے آپ اس کو یوں کاٹ لیں. جیسے کہ اگر مجھے آپ کو اسمال پیسز کرنے ہیں، اچھا مجھے تو بہت ہی اسمال کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیے گا میں کیا کروں گا اس کو، دیکھیں کتنے چھوٹے کرنے ہیں مجھے، بائٹ سائز کرنے ہیں، بائٹ سائز بھی نہیں بلکہ وہ بالکل منی. اور لیٹس سے کہ اگر آپ کو پورے کاٹنے ہوتے ہیں، تربوز بھی مارو گے بہت لالم لال نہیں، تو وہ لے کے آتے کھول کے لائے تھے کیمیکل والا نہیں ہے. اچھا وہ ہو جاتا ہے فوراً کریڈٹ لے کے کیمیکل والا نہیں ہے. اچھا دیکھیں بڑے ہیں، اس میں بیچ میں اور آتے کر دوں گا. اس کو بہت آپ نے باریک کاٹنا ہے، یہ ہو گیا. اوکے جی دس از گریٹ. اچھا یہ میں سے دکھا رہا تھا کہ آپ کو کس طرح سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور لیٹس میں ابھی ایک اور ان لوگوں کے لیے جو کاٹنا ہوتا ہے کیسے کاٹیں گے اس کو آپ،
हमें ये भी सिखाएंगे तरबूज कैसे काटते हैं। आज जिस मोड़ की जिंदगी आसान हो जाए, मुझे याद है कि पहले लोग बहुत उल्टे हाथों से काटते थे। लेट्स सी दिस, ये तरबूज आपके पास। मैंने जब साइज को ले लिया था कि आपका हाथ इजीली चले, और अब जैसे ये है आपने पीस करने, याद है वो आंटियाँ यूं करके काटती थी, इस तरह से काटती थी कुछ ज़ाया ना हो जाए, और उसमें फिर भी ज़ाया हो जाता था, देखिए सफ़ेद सफ़ेद दायरा होता है। बेहतरीन तरीका ये कि आपने छुरी ली चिप, अच्छा अपने हिसाब से जितना आपको, अच्छा छुरी आपकी ऑटोमेटिकली वहीं जाके रुकेगी जहाँ पे ये ऑलमोस्ट सफ़ेदी शुरू हो रही है, तो अपने हिसाब से साइज के काटते जाइए। ये देखिए ज़्यादा आसान नहीं है ये, तो ये ज़्यादा बेहतर तरीका मुझे लगता है, इस तरह से आप तरबूज को काट सकते हैं। अच्छा जी मैं आज थोड़ा स्लो जाऊँगा, अच्छा सोचा था कि आज सवाल के जवाब मैं कोशिश दे दूँगा, ओ एक काम करते हैं फिर सारे सवाल के जवाब देते हैं। यार शीरा ख़त्म हो रहा है, ये देख मैं शुगर सिरप शीरा ऑलमोस्ट टू द एंड, इसको काम करता हूँ शुगर सिरप को मैं बाद में। ऑलमोस्ट इक्वल अमाउंट, जैसे एक कप पानी ले रहे हैं तो एक कप चीनी ले लें, और मैं दो कप ले लेता था कि मेरी बोतल पूरी भर जाए। अच्छा आधा पानी उबाल लेके आएंगे, अच्छा बहुत देर नहीं पकाना, उबाल लाना है और उसका चूल्हा उबाल लाने का एक दो मिनट पकाएंगे बस, ताकि वो चीनी बिल्कुल घुल जाए। फिलहाल शुरू में मैं इसको हिला रहा हूँ, वजह क्या है कि शुरू में चीनी वेट ज़्यादा होता है और बैठ जाएगी, और ये देखें चीनी ठीक ठाक मेरी तो बहुत हैवी है, और चीनी बैठ जाएगी, और जब ये बैठेगी तो इसके जो नीचे से वो कैरमल कलर आ जाएगा, जलना शुरू हो जाएगी, मे बी देयर चांसेस, कोशिश करें इसको शुरू में हिलाते रहें। आ जाए भाई अच्छा जी जस्ट टू दिस शगुफ्ता एमन हेलो हेलो सारा मीर सारा साल एक क्यों एटलीस्ट जूसी अभी क्या दिखा रहे एटलीस्ट जूसी है वरना तबूस विद पढ़ते रहो चीज आगे भाग जाती है, ये बड़ा मसला है, किसी का मैसेज पढ़ा था हो गया लाइफ, आई थिंक दिस इज द ट्रिक। वेलकम सर सर भाई के यूज़ तरबूज विद दूध और जामे शीरी, हम वही यूज़ कर रहे हैं जामे शीरी, या फिर कोई चीज़ें आती जामे शीरी है, कैशी कैशी जामे शीरी, आई थिंक मुझे लगता है मैं शायद डोसा का फ़ैन हूँ, वो साल में एक दफ़ा आता है, मुझे लगता है कि वो शायद तो हमारी रमज़ान की चीज़ होनी चाहिए। अच्छा आज बेसिकली मैं सोच रहा था कि मैं इसी तरह से वो मैं जो एक्स जो हमारे टॉप फैंस हैं उनको मैं विश कर दूँ, उनको थैंक कह दूँ, अब वो मुझे मैं पेज मैनेजर पर भी आके मुझे नहीं मिल रहा, आई ट्राई टू फाइंड आउट, अगर कोई आ जाए मुझे बताए कि मैं टॉप फैंस को कहाँ से, आई नो महराज आप थे दो चार नाम थे, मैं सोचा लिख लूँ लेकिन वो कितने लिखता मैं, मेरे नाम लिखे नहीं है वो अगेन, बट जो जो भी हैं आप थैंक यू वेरी मच, आप लोग यहाँ रहते होते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। तो आप कैन वी यूज़ तरबूज, अच्छी मैं फिर पढ़ूँ बाद में, वाले चलो ओके जी थैंक यू। अच्छा ये देखिए काफ़ी हद तक, अच्छा एक दफ़ा जो चीनी है चीनी गंदी भी होती है थोड़ा सा उस पर वो आएंगे कुछ पार्टिकल्स आएंगे थोड़ी देर बाद उसको छान के अलग कर दीजिएगा। ये तो गया शुगर सिर्फ सिंपल से कोई इलायची इलायची डाले एनी फॉर ऑल टाइम्स कुछ भी आपको डालना। अच्छा जी ये आ गया तरबूज और ये कॉम्बिनेशन जो रीमा को बड़ा पसंद आया था, नाउ आल्सो शॉक है इसमें है क्या। अच्छा खास बात ये कि तो ये डलेगा बाय बुक, मैं आई थिंक आप लोगों को बताया मैंने कि हुआ क्या था हमारे साथ, मैं बताता हूँ हुआ
मुझे लगता है बर्फ अच्छी खाक होनी चाहिए। अच्छा मैंने मैं इसको बहुत स्लोली स्लोली हिला रहा हूँ ताकि ये जबरदस्त। इसमें आपने क्या करना भाई, इसमें आपने चम्मच हाथ देना है। चम्मच हाथ देने का मतलब है कि वो चम्मच में जब आ रहे होंगे तरबूज, ये देखें छोटे तरबूज के पीसेस आ रहा है, ये आने चाहिए ताकि लोग खाते जाएं पीते जाएं। दैट्स द आइडिया। तो ये बड़ा मजेदार था। और अच्छा हाँ, मैं अपनी बात बता रहा था, क्या हो गया, क्या बता रहा था, भूल गया, क्या कुछ बता रहा था मैं, क्या तरबूज के बारे में। अच्छा हम गए वो, अच्छा ये हो गया। और एक हम बनाते हैं तरबूज का शरबत, और उसके तो कुछ भी नहीं करना, बड़ा आसान है। ये तरबूज लिया, अगर तरबूज बहुत मीठा तो कुछ भी जरूरत नहीं डालने डूलने की, इसको तो फ्रिज में रख लीजिएगा, ठंडा कर लीजिएगा, फिर पानी डालते हैं। आई डोंट रेकमेंड पानी शानी डाले इसके अंदर, सही ऐसे ही अच्छा रहेगा। और हमारा तरबूज बहुत मीठा नहीं है, तो हम इसके अंदर ये जो शुगर सिरप हमारे पास है, शुगर सिरप डालेंगे थोड़ा सा, कितना डालना है मुझे नहीं पता, अपने अंदाजे से ले लीजिएगा, एक दो टेबल स्पून, नहीं पसंद तो ना डालें। बाद दफ़ा मुझे तो हम घर में ऐसे ही पीते हैं कि हमारे ये काफ़ी स्वीट होता है और ज़रूरत नहीं पड़ती है। और सॉल्ट हल्का सा जस्ट फॉर मज़ा खोलने के लिए, सॉल्ट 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 यार एक अच्छा अच्छा हम काम करेंगे, सारे मसाले एक तरफ कर देंगे, है ना। अब ये जैसे फैलाए हमने गर्म मसाले एक तरफ, अंग्रेजी मसाले एक तरफ, उर्दू मसाले एक तरफ, ताकि मुझे पता हो जाना किस तरह है। सही, नमक सिर्फ चटकी भर, नॉट टू मच, जस्ट चटकी भर नमक हो गया, जस्ट फॉर फ्लेवर एक दो पत्ते मिंट है, उस वक्त मिंट है, पुदीना पुदीने की पत्ते डाल देते हैं और फ्रेशनेस का एहसास दिलाएंगे आपको, इट्स वेरी गुड। और लेमन जूस, तो मैं इसके साथ बुलाए हुए तो मुझे पता है, अच्छा काफ़ी परेशान हो रहा हूँ इसको। एक लेमन काफी होगा, बेहतरीन। अच्छा जी, अगर आपकी मशीन जानदार है तो आपको जरूरत ही पानी डालने की नहीं है, लगता है थोड़ा सा फंस जाए स्पेस होती तो हल्का पानी डालना पड़ जाएगा। नाम ना पूछे, वही नाम मिल जाए। चाहे तो रोक हल्का सा इसके अंदर, लेकिन काफी कर दिया तो स्पेस आ जाती है। इसमें आप क्या करेंगे, ये बेसिकली इसको आप ठंडा करके ऐसे पी लें। मैं ऑनेस्टली मैं फेवर मेन्यू कि इसको आप वो करें स्ट्रेन करें, लेकिन अगर आपको लगता है कि आप इसको छान के पीना चाहते हैं और छान के बेहतर होगा, मुझे लगता है बड़ा अच्छा फाइबर है, यूज़ आया करें इसको। लेकिन लोगों को दुबई शुबे में देखा, आप रेस्टोरेंट में जाएंगे तो आपको देखेंगे कि आपको ये छना छना मिलता है, लोग नखरे बहुत हैं।
हमने बच्चों को ऐसा ट्रेन किया हुआ है कि बच्चों को जब ब्रेड काट के देते हैं तो किनारे एजेस काट देते हैं। आई एम सो अगेंस्ट। सही जी, इसको बस आप तकिया तो पानी बिल्कुल यूज़ नहीं किया है, उसका जो गूदा है उसको आप बाद में निकाल के डिस्कार्ड कर दीजिएगा। यहाँ पे और जो बीज हमने इसलिए भी निकाला गया, बीज बीज तमाम चीज़ें यहाँ रुक जाएंगी। ये आपका तो हमने बच्चों को बड़ा स्पॉइल किया हुआ है। बच्चों को ना वो किनारे काट के देते हैं, बच्चों को गाजर तो खैर खिलाते ही नहीं है, वो जो केला होता है नहीं सही सेब, सेब का छिलका उतार के देते हैं। इन चीज़ों को बच्चों को बाइटिंग करने दें, बच्चों के दांत मजबूत होते हैं, उनकी आदतें अच्छी रहती हैं, नखरे कम हो जाते हैं। मतलब बड़े होकर बड़े नखरे रहते हैं, मैं ये नहीं खाता ये नहीं खाता, उफ आई मीन बच्चों के बड़े बड़े इश्यूज़ होते हैं। अच्छा प्लस आपको भी सब कुछ करना खाना चाहिए, तो आप नहीं खाएंगे तो बच्चे भी नहीं खाएंगे। इसमें थोड़ी बर्फ़ डाल देते हैं, या फिर इसको बेहतर तो ये इसको आप चिल कर लें, अच्छा मज़ाक ठंडा कर लें, तो आपको बर्फ़ की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बर्फ़ इसको डायल्यूट कर देगी। बहुत स्ट्रॉन्ग ऑलरेडी ये नहीं है, यू नो कि बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर नहीं होता इसका, इसको आप पानी से कर देंगे पानी से बहुत डायल्यूट हो जाएगा, इसको ज़रा ठंडा ऐसे फ्रिज में कर लें। चलो भाई एक तो ही हो गया, दूसरा कौन सा बना रहे थे मैं भूल गया। लेमन एट, ओह हाँ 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 यस याद आया, एक और भी था वो भी इसी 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 इस फैमिली का। अच्छा वो लेमन एट था, उसके लिए सॉस चाहिए मुझे थोड़ा सा। ये मेरा शीरा तैयार हो गया, आप देख सकते हैं थोड़ा सा बस मैंने चूल्हा बंद कर दिया, थोड़ी सी इसके अंदर चीनी बैठी हुई अभी गायब हो जाएगी, उसके बाद दो मिनट में इसको फिनिश करूँगा। जिससे उबाल आए दो मिनट बंद कर दिएगा, फिर इसको हम किसी कुप्टी की मदद से डाल के ये मेरे पास पूरा शुगर सिरप जमा रहेगा। ये हो गया, शायद कुछ सवाल आता है तो बता दो प्लीज़ बाद में। अच्छा मैं यहीं से भी आ सकता हूँ, पहले मैं चाह रहा हूँ दुकान बंद कर दो अपनी लेमनेड वाली। अच्छा जी लेमनेड के लिए तो हाँ अच्छा डिफरेंट वेरिएशन है, और जो आपको पसंद हो तो बर्फ। फैसल मसूद मानी पूछ रहे हैं इसके अंदर हम बेजल लीफ भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल मिंट की जगह बेजल यूज़ कर सकते हैं, जहाँ आप रहते हैं आपको बेजल मिलती है तो बाय ऑल मीन्स यूज़ कर लें, यहाँ तो बेजल नहीं मिलती हमें, मतलब अगर शायद मिल भी जाए ऐसी बात नहीं कहूँगा नहीं मिलती, लेकिन वो इतनी महंगी मिलेगी कि मैं इस वक्त ना यूज़ करें। तो मुझे बर्फ़ बहुत पसंद होती है, लाइक यू नो आई ऑलवेज से कि जो भी ठंडा हो। और ये कुछ मिंट यहाँ ले लेता, मिंट के पत्ते इसको हाथ से तोड़ूंगा, ये ले लिया मिंट हो गया, और इसको इसका लेमन लेट है तो लेमन इसको इसका लेते अंदर। चलो खोलो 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 एक मिनट के लिए खोलो, मुझे खाना दिखाता हूँ। सही लेमन ले लिया आपने, और इवन यू नो ये भी डाल दें दो चार चम्मच अच्छे लगेंगे। ये आपका लेमन थोड़ा सा चीज़ लगे थी इसकी स्पाइसेस, मुझे लगता है कि लेमन में एक तो सॉल्ट होना मस्ट है,
और जैसे कि आपको लगता है इसमें चीनी कम है तो यू कैन ऑलवेज ऐड चीनी। सॉल्ट कितना, बहुत ना होने के बराबर। तो ये मेरी पसंद है, ये बिल्कुल चुटकी ना, ये पता भी नहीं चलेगा, ट्राई कीजिएगा, ये लगेगा भी नहीं कि आपने इसमें सॉल्ट सॉरी मिर्ची डाली है। सही, ये हो गया। और तो क्या क्या लिया मैंने, नमक, लाल मिर्च, थोड़ी सी चुटकी, आगे नहीं, दोनों चीज़ें चुटकी चुटकी है, ज़्यादा नहीं है। ये हो गया। और शुगर सिरप एक टेबल स्पून, और यहाँ आ जाए जल्दी से, उबाल आ गया, उबाल आया। सिंपल सिरप, कोई तार वार कुछ नहीं है, बस ये आपने चूल्हा बंद कर देना है। उबाल आने के बाद 2 मिनट पकाएं, सिंपल सिरप तैयार है आपका। अब मैं इस बोतल में बंद कर लेंगे। ठीक है जी, ओके, कमिंग बैक टू माय स्पाइस लेमनेड। और स्पाइस लेमनेड के लिए ये आपने इसके अंदर जूस डाल देना है। ये आपने ना गार्निश के लिए थोड़ा सा मैं चाहता तो वो इसके ऊपर वो टिप कर लेते इसको सॉल्ट के अंदर या शुगर में, अच्छा बाइट इन मिलता आपको। ये हो जाता, सो थ्री वेज, 3 डिफरेंट जायके एक चीज़ से, और बड़ी अंडर रेटेड चीज़ है मुझे लगता है कि हमारे इसका हम बहुत ज़्यादा इसको यूज़ नहीं करते। तरबूज को माशाल्लाह खाने के बाद हमारे को तरबूज बहुत खाया जाता है, ड्रिंक्स बनाए जाते हैं, तो इट्स गुड टाइम इसको आप बनाएं। ऐसा भी सही लग रहा है, खूबसूरत लग रहा है। ओके, मैं अब आज कुकिंग कम रखी थी बिल्कुल, हम कहीं बस थी, मैंने कहा कम पड़ा है शीरा तो ये बना लेते हैं, ये भी दिखाने के लिए आपको। लेट्स डू द आंसर, क्वेश्चन आंसर, लेट्स आज क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। अच्छा जी, अच्छा दो सर मेरे पास कमेंट्स जो हैं ये अपडेट करना पड़ेगा मुझे इसको, फ्रेश अच्छा मेरे पास क्यों, मेरे पास ये मूव बहुत जल्दी कर जाते हैं, पूरे नहीं दिखा रहे यहाँ अभी। कोई सवाल तुम्हारे पास आ रहा है तो दे देना, मैं बता दूंगा। किसी कुछ बनाया, आई नो मैंने कल वाली वो तो दिखी थी फ्रेस्को वाली जो दही मीठी दही फुल्कियाँ या दही बड़े, काफ़ी लोगों ने बनाए थे, बहुत अच्छा लगा, थैंक यू वेरी मच। और अच्छा जी, उबाद अफसल निज़ामी की अगर आपको कचौरी की रेसिपी चाहिए, दाल वाली कचौरी कैसे बनती है, YouTube पे चले जाएँ, शेफ सादत हमारा YouTube पेज है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। सही जी, अलमास सलीम आगा बोल रही हैं, प्लीज़ मेक सिंपल कबाब रेसिपी। सिंपल कबाब, शाही कबाब, अच्छा सही, प्लीज़ मेक सिंपल, हम भी आ गए। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप, थैंक यू। और तैमूर वाले तुम सेफ वाले तैमूर कौन हो, सादत भाई लिखा है बिल्कुल हमारा था, कैसे ठीक ठाक हो, खैरियत से। कोई सवाल अगेन बिफोर स्लाइडर्स का लिखा हुआ है, आई मेड स्लाइडर्स इन पराठा, कैसे बने बताएं तो, अलमास कैसे बने, ज़बरदस्त कौन है, मैरीम लिखती हैं एनी कबाब्स, अच्छा अलमास कहती हैं एनी कबाब्स, सही है अलमास, विल ट्राई कुछ कबाब बना दें आपके लिए। कौन कौन आज तरबूज को ट्राई कर रहे हैं, ये इसमें जामे शीरी या वो वट एवर क्या है रूह अफ़ज़ा वो डालें, ठीक ठाक डालें ताकि मज़ा आए। अच्छा मैं ये बता रहा था, हाँ इस पर आ रहा है कि अगर अभी कुछ दिन पहले हमने यहाँ पे ट्राई किया था, कोई एनर्जाइल या कुछ नॉन एनर्जाइल क्या टैंग आया हुआ था, वो जो उनकी बाय बुक लिखा हुआ था कि एक जग बनाने के लिए 11 चम्मच और एक गिलास बनाने के लिए 2, तो उस हिसाब से बना था वाकई बहुत अच्छा बना था। घर पर जब पीते हैं किसी और के जाएँ तो बिल्कुल वो पेल कलर अच्छा होता है ना, उसमें ऑरेंज का मज़ा आता है या जो भी उसका फ्लेवर होता है, बस लगता है कि हाँ इसमें कुछ होगा, कभी कभी फ्लेवर होगा। और लोग उसमें चीनी अलग से डाल रहे होते हैं,
बाय बुक बनाएं तो आपको ना चीनी की जरूरत है ना कुछ है, तो मैं ये बता रहा हूँ कि आप घर पर बनाए तो एक उसके हिसाब से बना के देखें, बड़ा मजा आएगा। तो इन एनी वेज एनी केस यहाँ पे हमने जामे शीरी डाला हुआ है इसके अंदर, और ये तरबूज को बहुत छोटे छोटे चंक डाल करके डाला है, बर्फ़ डाली है, और इसको आपने पानी के साथ बना लेना है, और इससे क्या होगा कि ये बड़ा मज़ेदार आप जब खाएंगे और पियेंगे तो आपको अच्छा मज़ायका देगा। तो पानी, जामे शीरी, ये रू अफ़ज़ा इन केस तरबूज, और दैट्स इट। अच्छा यहाँ पे ये है सिंपल, इसको बस आपने पीस देना तरबूज को, तरबूज को फ्लेवर देने के लिए मैंने चीनी डाल दी ताकि मज़ा थोड़ा निकले, चीनी कम होती है, हल्का सा नींबू का रस है, ज़्यादा नहीं है, इतने बड़े ग्लास में आधा रस भी काफ़ी होगा, और एक दो पत्ते मिंट के ताकि खुशबू आए। अच्छा यहाँ पे स्पाइस लेमनेड के लिए इसके अंदर हमने यही लेमन, ये उसका जूस लिया है तरबूज का शरबत, उसके अंदर हमने शुगर सिरप डाला है, थोड़ा ज़्यादा डाला है, और लेमू का रस निकाला, एक दो लेमू डाल दीजिएगा अपने हिसाब से, साथ में इसके अंदर चुटकी भर नमक और चुटकी भर लाल पीसी मिर्चें, जस्ट वो हल्का सा फ्लेवर खोलने के लिए, आपको मिर्चें लगेंगी जी। अच्छा जी सादत भाई पाल कटान तरीका बताए हैं, क्या लिखा हुआ शायद मुझे उर्दू में, बाल काटने का एक मुझे समझ नहीं आ रहा है, सुकून से बैठ के जवाब देंगे इसका कुछ। अस्सलाम वालेकुम सर भाई, फवाद बुखारी बुखारी, अस्सलाम वालेकुम। एनीवे आई थिंक पास्ता, चलिए जी आई थिंक दिस इज इट, हमारा काम हो गया, और हम इसको सेव कर लेते हैं, ये शुगर सिरप हमारा बन गया, और देखते रहिए अफजल भाई की रेसिपी को शेयर करें, और बनाएं पहले तो बनाएं, तो अगर लगता अच्छी बनी तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि अफजल भाई को पता चले कि आपने उनकी रेसिपी देखी है, पसंद किया। सही जी, मेरा शुगर सिरप और ये तरबूज, ये था हमारा शो, आपसे याद लेंगे इस वादे के साथ, फिर इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी इसी शो पे, टिल देन अल्लाह हाफिज़। यार जान लेगा बंद कर दे।